हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल होम ट्यूशन पे। दोस्तों, दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2022 के जो एस्पिरेंट है उनके लिए बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो चुका है और पीडीएफ आपको ऑफिशियल साइट पर मिल जाएगी और आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी पीडीएफ को ले सकते हैं और अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं। टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि पीडीएफ में कितने यहाँ पे बच्चे पास हुए हैं और अगला इवेंट है वो क्या है और किस तारीख को है। दोस्तों हाँ जी, कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट आपका नहीं हुआ है तो वो भी आपका होना है, उसकी भी डेट आ चुकी है। तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज, अपडेट, रिजल्ट, नोटिफिकेशन को पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों, अगर आप एसएससी कांस्टेबल जीडी की तैयारी कर रहे हैं तो हमारा योद्धा बैच 499 रुपए में, केवल 499 रुपए में हमारा बैच चल रहा है। 499 रुपए में कंप्लीट आपको बैच मिलेगा। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, एसएससी कांस्टेबल जीडी की कंप्लीट तैयारी चाहते हैं तो हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और जाके आप योद्धा बैच को ज्वाइन कर सकते हैं विद इन 499 रुपी और 1 साल की वैलिडिटी के साथ आपको ये बैच मिल रहा है। दोस्तों ठीक है, चलिए तो बात करते हैं दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की। तो यहां पे आपको पता होगा कि आपने जो फॉर्म है 17 मई 2022 से लेके 16 जून 2022 पिछले साल आपने फॉर्म भरे और दोस्तों जो इसका एग्जाम है ये सितंबर अक्टूबर 2022 में कंडक्ट हुआ। ठीक है, अगर वैकेंसियों की बात करें तो कुल मिला के दोस्तों वैकेंसियां यहां पे लगभग 853 वैकेंसियां थी। ठीक है, 835 वैकेंसियां थी दोस्तों। ठीक है, 835 वैकेंसियां थी जिसमें 559 वैकेंसियां मेल के लिए और 276 वैकेंसियां फीमेल के लिए थी। ठीक है, और आपने यहां पे रिटन एग्जाम पास कर लिया है, फिजिकल आपका हो चुका है, टाइपिंग आपकी हो चुकी है और अभी दोस्तों टाइपिंग का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो चुका है और ये रहा दोस्तों आपकी टाइपिंग का रिजल्ट। यहां पे आप देख सकते हैं, यहां पे बताया है कि रिक्रूटमेंट फॉर द पोस्ट ऑफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल इन दिल्ली पुलिस एग्जाम 2022, रिजल्ट ऑफ टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर हेल्ड फ्रॉम 17 अक्टूबर 2023 से 19 अक्टूबर 2023 तक एट गलिंगटन असाइनमेंट सेंटर नियर मेट्रो पिलर नंबर 502 पीएनबी बिल्डिंग मुंडका में आपका ये टाइपिंग टेस्ट करवाया गया, उसका रिजल्ट आ चुका है। तो यहां पे दोस्तों ये लिस्ट है, आप अपना रोल नंबर यहां पे सर्च कर सकते हैं। यहां पे कैटेगरी वाइज लिस्ट नहीं है दोस्तों, ये कंप्लीट लिस्ट है दोस्तों। ठीक है, और यहां पे नीचे एक लाइन लिखी हुई है हर पीडीएफ के नीचे, यहां पे आप देखिए दोस्तों, कह रहा है कि द कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट क्वालिफाइंग, ये क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, विल बी हेल्ड ऑन 4 दिसंबर 2023 को। द ई एडमिशन कार्ड for the post will be uploaded shortly on Delhi Police website. The candidate are advised to regularly, साइट पर आप विजिट करिए, ये आपकी दिल्ली पुलिस की साइट रहेगी। यहां पे आपका एडमिट कार्ड है वो जारी हो जाएगा, किसके लिए? कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट के लिए, जो क्वालिफाई नेचर का रहेगा। ये कब होगा दोस्तों? 4 दिसंबर से, आप 4 दिसंबर को ही होगा, एक ही दिन ये चलेगा। एडमिट कार्ड आपके बहुत जल्दी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये कंप्लीट लिस्ट है दोस्तों, पूरे 25 पेज की लिस्ट है और यहां पे 859 वैकेंसियों के लिए जो कैंडिडेट यहां पे पास हुए हैं दोस्तों वो कितने हैं जरा एक बार चेक कर लेते हैं। ठीक है, तो भैया यहां पे आप देखिए 835 वैकेंसियां हैं दोस्तों, पास कितने हुए हैं? 2687। तो ये है भैया डायरेक्ट। इनके अलावा नीचे भी एक लिस्ट है दोस्तों जहां पे ये बताया हुआ है, सॉरी ये है दोस्तों 2720, 835 वैकेंसियों के लिए 2720 तो ये है और कुछ ये है जो हिंदी में भी पास हुए हैं, तो हिंदी वाले ये हैं दोस्तों। ठीक है, तो लगभग दोस्तों 2750 के आसपास बच्चे यहां पे पास हुए हैं, यानी वैकेंसी का लगभग 3 गुना विद्यार्थी अभी भी यहां पे पास हो चुके हैं। तो कंप्यूटर फॉर्मेटिंग टेस्ट आपका क्वालिफाई नेचर का रहेगा, उसमें केवल आपको पास होना है, ना तो उसके नंबर जुड़ेंगे फाइनल में, ना ही आपका किसी प्रकार की उसमें कोई दिक्कत होगी, बस आपको पास करना है और उसके बाद फाइनल लिस्ट वो डिक्लेयर हो जाएगी। तो जो बच्चे यहां पे फाइनल लिस्ट में आएंगे उनका मेडिकल करवा के ज्वाइनिंग दे दी जाएगी दोस्तों। ठीक है, तो ये बड़ी अपडेट है। जितने बच्चे दिल्ली पुलिस हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल वाले हैं जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट दे रखा है उनके लिए बड़ी अपडेट है। टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आ चुका है,
अभी आप रोल नंबर चेक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आप में से किस किस बच्चे का टाइपिंग टेस्ट पास हो चुका है और आपका स्कोर किस दिन किस शिफ्ट में कितना है, कौन सी कैटेगरी में, ताकि फाइनल कट ऑफ का अंदाजा लग सके कि कितने नंबर इंक्रीज होगी दोस्तों। और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।